ओम श्री गणेशाय नमः, हर हर महादेव। तो दोस्तों, आज मैं आपको एक ही बहुत पवित्र ही यात्रा को लेकर चलने वाला हूँ। ये श्री रामनाथ टेम्पल महादेवाड़ा स्नोती कारवार में है, जो कि कर्नाटका में है। यहाँ कार्तिक पूर्णिमा दिन एक बहुत ही अद्भुत रथ यात्रा निकलती है, जो कि न भूलने वाले पल हैं। आप इस पूरी वीडियो को देखेंगे और शोर एंजॉय करेंगे। तो अभी आप ये मंदिर देख रहे हैं, धीरे धीरे सज रहा है उस रथ यात्रा के लिए। और जैसे जैसे दिन आगे बीतता जाएगा, शाम तक आप देखेंगे कि रथ यात्रा अपने चरम पर, श्रद्धालुओं की भक्तिभाव देख करके बहुत ही अद्भुत और आनंद की अनुभूति होती है। भगवान भोलेनाथ हम सब पर कृपा बनाए रखे। इसी शुभकामना के साथ चलिए इस पूरी वीडियो का आनंद लेते हैं। और जैसे जैसे यात्रा आगे बढ़ती है, आप भी उसके साथ अपना थोड़ा सा समय निकालें और हर हर महादेव बोलते रहें। Thank you.
मोबाइल अंदर आ गया है सिटी नहीं पड़ती आ दे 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 आ